Hello children, I am Poonam Bagga and we are studying chapter 5, Data Handling. In our previous class, we discussed that how a raw data can be organized or grouped and accordingly represented using a bar graph or a histogram. Today we will be doing exercise 5.1 based on all these concepts. And yes, before we start, keep some graph papers ready with you as we will be doing this exercise. The first question is, for which of these would you use a histogram to show the data? Give reasons for each. Now here a few conditions have been given and we have to examine whether its data can be represented using a histogram or not. हमें कुछ conditions दी हैं और हमें ये बताना है कि इनका data क्या histogram से present किया जा सकता है या नहीं. If the data can be divided into class intervals, then it can be represented using a histogram. अगर किसी data को class intervals के form में represent किया जा सकता है या divide किया जा सकता है तो ही उस data को हम histogram से present कर सकते हैं. तो अभी हम यही examine करेंगे कि क्या दिया हुआ data class intervals के form में divide हो सकता है या नहीं. The number of letters for different areas in a postman's bag. अब यहाँ पर जो दो quantities हैं जिनके बीच में graph बना सकते हैं हम, पहले उनको decide करते हैं. और वो क्या है? पहला है area. Area लेंगे और उसके accordingly number of letters. इन दोनों के बीच में graph draw कर सकते हैं. अब areas को हम कोई भी नाम दे सकते हैं. Suppose we take them as A, B, C, D areas. और लेटर्स कुछ भी हो सकते हैं. सपोज 100 लेटर्स, 120 लेटर्स, एनी अदर नंबर. वी आर नॉट इंटरेस्टेड इन दीज नंबर्स. हमें सिर्फ ये देखना है कि क्या हम ये एरियाज क्लास इंटरवल्स के फॉर्म में डिवाइड कर सकते हैं या नहीं. तो आप देखिए, ये एरियाज डिस्टिंक्ट एरियाज हैं और इन्हें हम क्लास इंटरवल्स के फॉर्म में डिवाइड नहीं कर सकते और इसीलिए इस डेटा को हम हिस्टोग्राम से प्रेजेंट नहीं कर सकते. Getting clear? तो अब हम आंसर कैसे लिखेंगे? Let me first erase this so that we can focus on the answer. We will write the answer. The different areas cannot be divided into class intervals. जहाँ पर class intervals बन सकते हैं वहीं पर हम histogram use कर सकते हैं, नहीं तो नहीं. So we cannot use histogram to show the data. Got it? I hope it's very much clear to you. The next question is, the height of competitors in an athletics meet. So here again we will have to think about the two quantities between which we can draw the graph. वो दो quantities सोचते हैं जिनके बीच में graph बनाना है यहाँ पर. तो आप देखिए, एक तो है height of competitors. Height जिसे हम centimeters में ले सकते हैं, if we take in centimeters. और नेक्स्ट आएगा आपका नंबर ऑफ कॉम्पिटिटर्स. कितने कॉम्पिटिटर्स की हाइट दी हुई रेंज में है, कितनों की नहीं है, ये सब इसमें दिखेगा. सो वी कैन डिवाइड द हाइट, कैन वी डिवाइड इट इन क्लास इंटरवल्स? वी कैन. सपोज वी टेक देम एज 150 टू 160. ये एक क्लास इंटरवल हो गया हाइट्स का. इसके बाद नेक्स्ट क्या आ जाएगा? 160 टू 170 आ सकता है, 170 टू 180 आ सकता है. और नंबर ऑफ कॉम्पिटिटर्स दे मे बी 10, 12. वी आर नॉट इंटरेस्टेड इन दीज नंबर्स. इट कैन बी एनी नंबर. पर आप ये देखिए कि हाइट को हम क्लास इंटरवल्स में ब्रेक कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं. और इसलिए इस डेटा को हम हिस्टोग्राम से प्रेजेंट कर सकते हैं. एंड सो वी विल राइट द आंसर. लेट मी टेक द बोर्ड अ लिटिल बिट अपवर्ड्स. वी विल राइट द आंसर. द हाइट ऑफ कॉम्पिटिटर्स
can be divided into class intervals. So we can use histogram to show the data. Got it? I hope it's very much clear to you, because class intervals can be formed and so the data can be represented using a histogram. We have a few more questions. The number of cassettes produced by 5 companies. Again, we will think about the two quantities between which we will be drawing the graph. First one is the companies and second the number of cassettes each company is producing. Now, we can give it any name to the company. We can give the names A, B, C, D and E, since there are 5 companies, you can see. And now the number of cassettes they are producing, it can be any number, 1000, 1500. We are not again interested in these numbers. What we see here is, can we divide these companies into class intervals? No, they are distinct or discrete companies. They cannot be related to each other. They are different from each other. And so we cannot divide these companies into class intervals. And so we cannot use a histogram to represent this data. यहाँ पर हम companies को class intervals में divide नहीं कर सकते और इसलिए इसके लिए हम histogram भी use नहीं कर सकते. और इसको हम लिखेंगे कैसे? We write the answer. The companies cannot be divided into class intervals. So we cannot use a histogram to show the data. Got it? Next we have the number of passengers boarding trains from 7 a.m. to 7 p.m. इस question का मतलब ये हुआ कि 7 a.m. से 7 p.m. के बीच में जो trains चल रही हैं, उन trains पर चढ़ने वाले यात्रियों की संख्या, उनका number. बोर्डिंग मीन्स जो ट्रेन पर बैठ रहे हैं, चढ़ रहे हैं ट्रेन पर, उसे हम कहेंगे बोर्डिंग द ट्रेन. ठीक है, तो उनके नंबर की बात हो रही है यहाँ पे. तो दो पैरामीटर्स या दो क्वांटिटीज जिनके बीच में हम ग्राफ बनाएंगे, वो एक तो हो गया नंबर ऑफ पैसेंजर्स. यू कैन सी नंबर ऑफ पैसेंजर्स. और सेकेंड क्या हो जाएगा? द टाइम ऑफ बोर्डिंग अ ट्रेन. ये जो टाइम है, ये आ जाएगा 7 एम से 7 पी एम तक. ये है 12 आवर्स. अब क्या हम इस टाइम को क्लास इंटरवल्स में ब्रेक कर सकते हैं या डिवाइड कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं. आप चाहें तो 3-3 आवर्स का क्लास इंटरवल ले लीजिए, आप चाहें तो 2-2 आवर्स का क्लास इंटरवल ले लीजिए. अगर हम 3-3 आवर्स लेते हैं तो कुछ इस तरह से हो जाएगा, 7 एम टू 10 एम, देन फ्रॉम 10 एम टू 1 पी एम, देन फ्रॉम 1 पी एम टू 4 पी एम, एंड फ्रॉम 4 पी एम टू 7 पी एम. यू कैन डिवाइड दिस टाइम इंटू क्लास इंटरवल्स इन दिस वे. हमने यहाँ पर 3-3 आवर्स के 4 क्लास इंटरवल्स बना दिए हैं. आप चाहें तो 2-2 आवर्स के 6 इंटरवल्स बना सकते हैं. तो कहने का अर्थ यहाँ पर ये है कि हम इस टाइम इंटरवल को क्लास इंटरवल्स में ब्रेक कर सकते हैं और इसलिए इस डेटा को हम हिस्टोग्राम से प्रेजेंट कर सकते हैं. क्लियर? सो वी विल राइट द आंसर हियर. द टाइम
of boarding a train can be divided into class intervals. So we can use a histogram to show the data. So I hope it's clear to you that whenever the data can be divided into class intervals, it can be represented using a histogram. Now we move on to the next question, which says the shoppers who come to a departmental store are marked as man, woman, boy or girl. Here we have one departmental store, you can see, and the category of shoppers has been given as man, woman, boy or girl. The following list gives the shoppers who came during the first hour in the morning. ये list है उन shoppers की जो departmental store में first hour में उस store पे आए. ठीक है, उन shoppers की ये list है. What we have to do? We have to make a frequency distribution table first and draw a bar graph. We have to make the table using tally marks and then we have to draw a bar graph to illustrate it. ठीक है, तो अब हम यहाँ पर पहले फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल बनाएंगे और उसके लिए हमें इस तरह से एक टेबल बनानी होगी जिसमें थ्री कॉलम्स हैं. फर्स्ट है शॉपर्स, कैटेगरी ऑफ शॉपर्स, इट इज़ द कैटेगरी मैन, वुमन, बॉय और गर्ल. वी कैन राइट इट एज कैटेगरी ऑफ शॉपर्स, taking it as the first column. Then we have tally marks. हम हर entry को tally करते हुए यहाँ पर उसका एक mark बनाएंगे. And then we have the frequency. This frequency is nothing but the number of shoppers. अगर हम girls की बात करेंगे तो कितनी girls हैं, boys की बात करें तो कितने boys हैं. अभी हम बनाते हैं और फिर एक बार discuss करेंगे. So first of all we write down the category of shoppers. First we have M, then we have W, B and G. We have taken it from here, M, W, B and G, you can see. Now we will mark tally marks corresponding to each of these entries. First we have three W's, so we will mark three tally marks, 1, 2 and 3. Then we have one G, so in front of G. Then we have B, in front of B we have the first tally mark. Then two W's, so 1. And now the fifth tally mark will be drawn across the four lines. ऐसे diagonally बनाया जाएगा fifth line को. ठीक है, then we have M, तो M के सामने पहला tally mark. Then two G's, so in front of G we will be marking two tally marks. Then two M, so draw two tally marks in front of M. Then we have four W's, so 1, 2, 3 and 4. Got it? Then we have one G, तो G के सामने एक tally mark. फिर है B, B के सामने दूसरा tally mark, ये बन गया. Then we have M, तो M के सामने. Then we have a W and then this one will be drawn across in this way. Then we have one B in front of B. Now every time keep on marking here also. यहाँ पर भी मार्क करते रहिए, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि हमने कहाँ तक की काउंटिंग ले ली है और अब आगे कहाँ से गिनना है. तो वो कंफ्यूजन अवॉइड करने के लिए हम इन पर भी मार्क्स लगाते जाएंगे जैसे कि यहाँ कर रहे हैं. नाउ वी हैव टू जी, तो 1 and 2 इन दिस वे. देन एम, फिफ्थ लाइन विल बी ड्रॉन इन दिस वे, टू डब्ल्यूज, सो 1 and 2. देन वी हैव टू एम, 1, 2. Then we have 3 W's, so 1, 2 and this one. Then M, तो M के सामने W, W के सामने B, B के सामने W again, W के सामने एक line, G, G के सामने tally mark,
1 M, तो M के सामने, then we have 4 W's, 1, 2, 3 and 4, you can see which pattern is being followed. Then 1 G, in front of G, again a W, in front of W, again 2 M we have this time, 1 and 2, then 2 W's, so 1, 2. Then we have a M, again here, a W, cross it, then G, G, a W, 1, then M, here, a G, cross it, again a W, 1, 2 M, 1 and 2, then we have a B, cross it, then 2 G, 1 and 2, then in last we have one more W in this way. So these are the tally marks corresponding to each of these entries. Got it? Now we will write down the frequency. Simply count these tally marks and write the number. Ye 5 ka ek bunch hai aur ye 3 hai. Toh 5 threes are 15. 5, 5, 5. 5 threes are 15. Then 1, 2, 3, 4, 5. 5 ke 5 bunches hai. 5 5 is a 25 plus 3, it's 28. Then for boys we have 5 and for girls we have 12. You can see 5 5 10 and 2 12. In the last we will write down the total, and if you add you will get it as 20 and 2 2 4 60. In this way we have completed the frequency distribution table. अब इसको समझते हैं इसका क्या मैसेज आ रहा है. इसका मतलब फर्स्ट आर में कितनी विमेन डिपार्टमेंटल स्टोर में आई, 28 विमेन. कितने बॉयज़ आए, ओनली 5 बॉयज़. हाउ मेनी मेन, 15 मेन केम इन द डिपार्टमेंटल स्टोर ड्यूरिंग द फर्स्ट आर एंड सिमिलरली 12 गर्ल्स केम इन द स्टोर. सो दिस इंफॉर्मेशन इज बीइंग गिवन थ्रू दिस फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल. और इसको हम चाहें तो फ्रीक्वेंसी भी लिख सकते हैं और चाहें तो नंबर ऑफ शॉपर्स भी. दोनों लिखने की ज़रूरत नहीं है, कुछ भी लिख सकते हैं आप. और फ्रीक्वेंसी क्यों कह रहे हैं हम, फ्रीक्वेंसी का मतलब होता है द नंबर ऑफ टाइम्स द सेम एंट्रीज अकरिंग इन द डिस्ट्रीब्यूशन. आप देखेंगे कितनी बार ये W यहाँ पर रिपीट हो रहा है, कितना फ्रीक्वेंटली W आ रहा है, 28 टाइम्स. या इसको और समझे, कितनी फ्रीक्वेंटली विमेन आ रही हैं स्टोर में, 28 टाइम्स. तो ये है इन सब की फ्रीक्वेंसी. वॉट नेक्स्ट, वी हैव टू ड्रॉ द बार ग्राफ रिलेटेड टू दिस डेटा. फॉर दिस वी नीड वन ग्राफ पेपर एंड सो कीप योर ग्राफ पेपर रेडी विद यू. फॉर दिस अगेन वी विल बी ड्रॉइंग द एक्स एक्सिस एंड वाई एक्सिस. दिस इज द एक्स एक्सिस, आई हैव ऑलरेडी ड्रॉन, यू कैन नेम इट एज एक्स एक्सिस एंड दिस इज योर वाई एक्सिस. Always draw the axis on the dark lines on the graph paper. जो dark lines होती हैं उन पर ही हम x-axis और y-axis draw करेंगे. जो हल्की lines होती हैं बीच में, दो dark lines के बीच में, उन पर हम axis draw नहीं करेंगे. ठीक है. Next, we have the category of shoppers on the x-axis. And then we have this arrow mark in front of it. इसका मतलब x axis के along category of shoppers को हम represent कर रहे हैं. और y axis पे है number of shoppers. You will mark one arrow here to represent the number of shoppers on this y axis. ठीक है. अब सबसे पहले यहाँ पर point of intersection of x and y axis, इसको हम origin कहते हैं और यहाँ पर zero mark करेंगे. फिर हमारे पास कैटेगरी ऑफ शॉपर्स में है M, W, B और G. इनको यहाँ X एक्सिस पर रिप्रेजेंट करेंगे, M, W, B एंड G. रिमेंबर देर इज़ अ गैप बिटवीन ईच ऑफ द बार्स ऑन द बार ग्राफ. तो हमने यहाँ पे बीच में गैप शो करा है. ठीक है. और अब हमें यहाँ पर एक प्रॉपर स्केल लेते हुए नंबर्स लिखने होंगे जस्ट टू रिप्रेजेंट द नंबर ऑफ शॉपर्स. आप देखिए लीस्ट एंट्री है 5 और मैक्सिमम फिगर है 28. तो हमें 5 और 28 दोनों को एकोमोडेट करना है. तो अब आप अपनी स्पेस के अकॉर्डिंग स्केल चुनेंगी. मैं मेरे ग्राफ के अकॉर्डिंग 4 4 का स्केल ले रही हूँ. 4
this number, mark a small line to indicate the number. Then 8, then I have 12, then I have 16, then I have 20. Let me draw it or write it once again properly. 20, then I have 24, and then I have 28. Now you can see I have got the maximum number 28 also. आप चाहें तो 2-2 का स्केल ले सकते हैं, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, अकॉर्डिंगली आपका ग्राफ बनेगा. आप चाहें तो 10-10 का स्केल ले सकते हैं, 0, 10, 20, 30, 40. जब आप 10-10 का लेंगे तो हर लाइन जो एक बारीक लाइन है बीच में, स्मॉल लाइंस हैं, हल्की लाइंस हैं, थिन लाइंस हैं, उन पे आप एक एक नंबर ले सकते हैं, 1, 2, 3, 4. आप देखेंगे दो डार्क लाइंस के बीच में 10 पार्टीशंस होते हैं छोटे छोटे, और 9 लाइंस होती हैं. तो हर लाइन के करस्पॉन्डिंग आप एक एक नंबर ले सकेंगे. नाउ इट इज़ अप टू यू टू टेक योर स्केल अकॉर्डिंग टू द स्पेस यू हैव इन योर कॉपी. ओके, सो ही विल, सो वी विल राइट द स्केल हियर ऑन वाई एक्सिस ओनली, बिकॉज ऑन इट एक्स एक्सिस वी डोंट हैव द नंबर्स. So on y-axis we are taking 1 centimeter equal to 4 units. Clear to you? 4 units, ye 1 centimeter distance humne liya hai. Now we will be drawing the bar graph. Let us write down the figures here. We had M 15, then W we had 28, boys we had 5, and girls we had 12. अब इसी को हम यहाँ बार ग्राफ में रिप्रेजेंट करेंगे. उसके लिए फर्स्ट ऑफ ऑल फॉर मैन वी हैव हाउ मैनी, 15 मैन. सो 15, वेयर विल वी गेट द 15 नंबर? आप देखिए 12 और 16 के बिल्कुल बीच में यहाँ पर आपका आएगा 14, ठीक है? और 14 और 16 के बीच में यहाँ सेंटर में, बिल्कुल सेंटर में हमें मिलेगा 15, 14 और 16 के बिल्कुल सेंटर में. तो अब हम यहाँ पर इजीली बना सकते हैं इस तरह से, स्टार्टिंग फ्रॉम हियर वी विल गेट द बार करस्पॉन्डिंग टू मेन इन दिस वे. गॉट इट? इसके बाद फॉर विमेन वी हैव 28, सो वी विल स्टार्ट फ्रॉम हियर and draw the bar corresponding to women 28. Then we have boys 5. Where will it lie 5? आप देखिए 4 और 8 के बिल्कुल सेंटर में यहाँ पर है 6, और 6 और 4 के बिल्कुल सेंटर में यहाँ हमें मिलेगा 5. तो 5 के लिए we will go here. This corresponds to 5. Got it? नेक्स्ट वी हैव गर्ल्स 12. अब गर्ल्स 12 कहाँ मिलेंगी हमें? दिस इज शोन हियर, सो वी कैन ईजिली ड्रॉ द बार रिलेटेड टू गर्ल्स इन दिस वे. गॉट इट? एंड इफ यू वॉन्ट यू कैन ऑल्सो फिल इन द कलर इन दीज बार्स. लेट मी चूज अ कलर, दिस वन. In this way we can fill in the color also in these of each of these bars to make it look more beautiful. Got it? Now next, in this way our question is complete. We have drawn the frequency distribution table also, and we have drawn the bar graph also. Okay, next again we have the question number 3. The weekly wages of 30 workers in a factory are given. These are the weekly wages. Wages, we mean, what do we mean by wages? The payment, weekly payment जो workers को दिया जा रहा है वो हमें यहाँ पर दिया हुआ है. और we have to use tally marks and make a frequency table with intervals 800 to 810, 810 to 820 and so on. तो अब हमें यहाँ पर फिर से फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल बनानी है, और इस बार हमें क्लास इंटरवल्स भी फॉर्म करने हैं, ग्रुपिंग करनी है डेटा की, ठीक है? तो अब यहाँ पे 800 से शुरू हो रहा है. क्यों हो रहा है शुरू 800 से? उसके लिए हमें सबसे छोटी एंट्री
और सबसे बड़ी एंट्री पर फोकस करना चाहिए। आप देखिए सबसे छोटी एंट्री है 804, सबसे बड़ी एंट्री है 898। तो अब क्योंकि सबसे छोटी 804 है तो उसके पास से हम शुरू करेंगे अपना क्लास इंटरवल जो कि है 800। तो 800 से स्टार्ट कर रहे हैं। अगर हमें ये क्वेश्चन में नहीं भी दिया होता तो हम कैसे अप्रोच करते कि कहाँ से स्टार्ट करेंगे? हम सबसे छोटी एंट्री देखते वो है 804, तो उसके पास 800 से स्टार्ट करेंगे क्लास इंटरवल्स बनाना। और सबसे बड़ी है 898, तो 898 के बाद नेक्स्ट क्या नंबर तक हमें ग्रुप लेना होगा? 898 के बाद है 900, तो हमें 900 तक क्लास इंटरवल्स बनानी चाहिए। ठीक है, तो नाउ वी विल मेक द टेबल इन दिस फॉर्म एंड वी विल स्टार्ट फ्रॉम 800 टू 810। Then we have 810 to 820, 820 to 830, then from 830 to 840, then from 840 to 850, next we have 850 to 860, then from 860 to 870, 870 to 880, then 880 to 890, and then from 890 to 900. अब आप देखिए 898 जो हमारी मैक्सिमम एंट्री थी इसमें 898, वो इसके बीच में आ जाएगी 890 और 900 के, और अब इसके बाद कोई और बड़ा नंबर नहीं है तो हम यहीं रुक जाएंगे। इसके आगे इंटरवल्स बनाने से अब कोई फ़ायदा नहीं है, यहीं रुक जाएंगे। ठीक है, नाउ वी विल टेक इन टू काउंट ऑल ऑफ दीज एंट्रीज वन बाय वन और हम उसमें टैली मार्क्स लगाएंगे। तो पहली एंट्री है हमारी 830। अब 830 दो जगह दिख रहा है, इधर भी और इधर भी, कहाँ पर आएगा? वी हैड डिस्कस्ड दैट द कॉमन ऑब्जर्वेशन इज प्लेस्ड इन द हायर क्लास। हायर क्लास इन दोनों में कौन सी हुई? 830 टू 840 ये बड़ी क्लास हुई, और 820 टू 830 लोअर क्लास है या स्मॉलर क्लास है। तो इस क्लास में आएगा 830 टू 840 में, और इस वाली क्लास में 829 तक ही नंबर्स आएंगे, 830 इसमें आएगा, और हम यहाँ पर एक पहला टैली मार्क बना रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट वी हैव द नंबर 835। ये भी आप देखिए 830 और 840 के बीच में आएगा, तो एक और टैली मार्क। नेक्स्ट इज 890, तो 890 अब देखिए फिर से 890 टू टाइम्स दिख रहा है हमें, और हायर क्लास में लेंगे तो ये यहाँ पर आएगा। देन वी हैव 810, 810 इट विल बी हियर, थोड़ा स्ट्रेट बनाएं अगर इन दिस वे। अब आप देखिए साथ ही साथ यहाँ पर भी टिक करते जाइए, नहीं तो आप मिस कर जाएंगे कि कहाँ से हमने स्टार्ट करना है दोबारा, कहाँ तक काउंटिंग हो गई और कहाँ से आगे लेना है। इसलिए यहाँ पर भी साथ ही साथ हम टिक करेंगे 835, ये आएगा 830 और 840 के बीच में। देन 836 अगेन इन बिटवीन 830 एंड 840, देन 869 इट विल लाई बिटवीन 860 एंड 870, देन 845 इट विल बी बिटवीन 840 एंड 850, 898 इट विल बी इन द लास्ट इंटरवल 898, देन 890 इट विल अगेन लाई बिटवीन 890 एंड 900, देन 820 इट विल बी इन दिस रेंज, 860 इट विल लाई हियर 860 टू 870, फिर 832 और 833 दोनों 830 और 840 के बीच में आएंगे। तो दो टैली मार्क्स हमने लगा दिए। फिफ्थ टैली मार्क हमेशा याद रखिएगा, इस तरह से डायगनली बनाएंगे। देन वी हैव 855 इट विल लाई बिटवीन 850 एंड 860, 845 इट विल लाई हियर, देन 804 एंड 808 दे बोथ विल लाई बिटवीन 800 एंड 810। तो दो टैली मार्क्स लगा दिए दोनों के हमने। इसके बाद है 812, वो आएगा 810 से 820 के बीच में। 840 इट विल लाई हियर बिटवीन 840 एंड 850, देन 885 इट विल लाई बिटवीन 880 एंड 890, 835 एंड 835 टू टाइम्स, एंड देन 836
All the three will lie between 8:30 and 8:40. 1, 2, 3. ठीक है. Next 8:78. It will lie between 8:70 and 8:80. 8:40 will lie in this range. 8:68. It will be between 8:60 and 8:70. Then 8:90. You will get it here. 8:06 will lie in this first interval, and then 8:40 again it will lie in this range, 8:40 to 8:50 के बीच में. Got it? अब हम easily इनकी counting यहाँ लिखेंगे और हमें number of workers मिल जाएंगे. Let us write, the first number is 3, then we have 2, then 1. अब इसको count करिए, 5 और 4, it will be 9. Oh-ho, we have done a mistake here. What mistake? We have drawn the fifth tally mark straight. It should not be drawn straight. It should be drawn across the four lines. And so we will have to replace it and do the correction. So always remember, in this way we will be drawing. So aap bhi ye galti mat kijiyega. Now we will write here 5. And this one is 1, 3, 1, 1 and 4. ठीक है. Now we will write down the total here. It will give us 10 and 10, 20. It's 30. And now let us check the number of workers. They are 30 workers. And yes, we are getting the sum as 30. इसका मतलब हमने हर एंट्री को काउंट किया है, किसी को रिपीट नहीं किया और ना ही किसी को मिस किया है. ठीक है. और अब इस टेबल से क्या मैसेज निकल के आ रहा है कि द नंबर ऑफ वर्कर्स गेटिंग द वीकली वेज बिटवीन 8:30 टू 8:40 दे आर 9. एंड द नंबर ऑफ वर्कर्स, सिमिलरली यू कैन राइट डाउन द नंबर ऑफ वर्कर्स फॉर ईच सक्सेसिव क्लास इंटरवल फॉर वेजेस, वीकली वेजेस. 8:70 टू 8:80, इतनी वीकली वेज पाने वाले कितने वर्कर्स हैं? सिर्फ एक. और कितने वर्कर्स को 890 से 900 रुपीस के बीच में वीकली वेज मिल रही है? 4 वर्कर्स. गेटिंग द टेबल हियर और द मैसेज और इंफॉर्मेशन हिडन हियर. इन दिस वे वी हैव ड्रॉन द ग्रुप्ड फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल. और अब अगर हम इसको ग्राफ से रिप्रेजेंट करना चाहें तो किस तरह का ग्राफ यूज़ करेंगे? आप देखिए, यहाँ पर क्लास इंटरवल्स बने हुए हैं. एंड वेन एवर द डेटा कैन बी डिवाइडेड इन टू क्लास इंटरवल्स, वी कैन यूज अ हिस्टोग्राम. एंड दैट्स द नेक्स्ट क्वेश्चन हियर विच सेज, ड्रॉ अ हिस्टोग्राम फॉर द फ्रीक्वेंसी टेबल मेड फॉर द डेटा इन क्वेश्चन 3 विच वी हैड जस्ट नाउ डन, एंड आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस. एंड देन वी हैव टू आंसर दीज क्वेश्चंस. सो फर्स्ट वी विल ड्रॉ द हिस्टोग्राम एंड देन वी विल कम बैक टू दीज क्वेश्चंस एंड आंसर देम. फॉर दिस अगेन वी नीड वन ग्राफ पेपर एंड वी हैव इट विद अस. और सबसे पहले हम x एक्सिस और y एक्सिस ड्रॉ करेंगे. सो लेट अस ड्रॉ दीज एक्सिस. लेट मी टेक द प्रॉपर टूल. इन दिस वे वी विल बी ड्रॉइंग द x एक्सिस एंड y एक्सिस. This is your x-axis and this is your y-axis. On x-axis, we will be writing the weekly wages in rupees and mark one arrow here. On y-axis, we will be writing the number of workers. In this way. एंड ड्रॉ वन एरो हियर. ठीक है. अब आप देखिए, इसमें स्मॉलेस्ट एंट्री यहाँ पर है 800 और बिगेस्ट है 900. तो 800 से 900 तक के नंबर्स हम लिखेंगे इसमें. यहाँ पर आएगा 0, ये हो गया आपका 800, ये हो गया आपका 810, दिस विल बी 820, दिस विल बी 830, दिस विल बी 840,
this will be 850. Then we have 860, then 870, then 880. We are marking a small here indicator to point the numbers 890 and then 900. इस तरह से हमने सभी नंबर्स लिख दिए, लेकिन अब आप यहाँ देखिए सभी नंबर्स के बीच में कितना कितना गैप है। आप देखेंगे इसमें 10 का डिफरेंस है, इसमें भी 10 का, सब में 10-10 का डिफरेंस है, लेकिन इनके बीच में कितना डिफरेंस है 0 और 800 के बीच में। ये तो 800 का डिफरेंस हो गया और ये डिफरेंस इक्वल होना चाहिए। तो अब हम यहाँ पर क्या बनाना चाहेंगे, क्या बनाना चाहिए हमें, यहाँ एक zigzag लाइन इस तरह से, जिसे हम कहते हैं किंक या zigzag लाइन, कुछ भी कह सकते हैं आप। इसका मतलब है कि यहाँ पर 0 और 800 के बीच के नंबर्स वो शो नहीं हो रहे हैं। वो हैं तो सही, पर हम उनको शो नहीं कर रहे हैं, वो यहाँ पर हिडन है। ऐसा मत सोचिएगा कि इन दोनों के बीच का डिफरेंस ही 800 है। देर आर नंबर्स बिटवीन 0 and 800, बट वी आर नॉट शोइंग देम, दे हैव बीन कंप्रेस्ड बिटवीन दीज टू नंबर्स 0 and 800। तो वो यहाँ पर हिडन है, ठीक है, इस zigzag लाइन का ये मतलब है। इसके बाद हम y एक्सिस पर भी नंबर्स इंडिकेट करेंगे, और उसके लिए आप देखिए क्या नंबर्स हैं। सबसे छोटा नंबर है 1 और सबसे बड़ा है 9, तो हमें 1 से लेकर 9 तक यहाँ पर शो करना होगा। तो इसको हम ले लेते हैं 1, ये 2, देन वी हैव 3, देन वी हैव 4, 5, 6, 7, 8 एंड दिस वन विल बी 9। तो इस तरह से हमने y एक्सिस पे नंबर ऑफ वर्कर्स शो कर दिए हैं, x एक्सिस पे वीकली वेजेस, और अब यहाँ पर तो आप देखिए सब में इक्वल गैप है, तो यहाँ पर किंक की ज़रूरत नहीं है। यहाँ तो सब में 1-1 का गैप है, तो इक्वल है, नो नीड फॉर एनी zigzag लाइन हियर, ठीक है। वी विल राइट डाउन द स्केल हियर, फॉर दिस वी चेंज द कलर वंस अगेन। ऑन x एक्सिस ऑल्सो वी विल हैव टू टेक द स्केल बिकॉज वी हैव द नंबर्स ऑन x एक्सिस ऑल्सो। तो अब आप देखिए 10-10 का डिफरेंस है, सो ऑन x एक्सिस 1 centimeter इक्वल टू 10 यूनिट्स, एंड ऑन y एक्सिस 1 centimeter इक्वल टू हाउ मेनी, यू कैन सी 1-1 गैप इज देयर, सो ओनली 1 यूनिट। एंड नाउ वी विल बी ड्रॉइंग द बार्स एंड दे विल बी कंटिन्यूअस। We just look at this. हाँ, 800 to 810. We have 3, then 2, then 1. So we draw here. First of all, from 800 to 810. इसके बीच में 3 था हमारा. 3. Then we have 2. Then 1. In this way we can draw the bars. Then what were the next numbers? 9, 5, 1. So we draw here 9 corresponding to 830 and 840. We have 9. In this way, then we had, I forgot, it's 5, 1 and 3. So we draw here 5. Related to 5, we will draw the bar in this way. 5. Then we have 1. We come back here. We draw the bar related to 850 and 860. In between, we have 1. Then we have 3 as the next number. Between 860 and 870. Then again we have 1 between 870 and 880. You can cross check with your frequency distribution table. And between 890 and 880 and 890 again we have 1 as the next number. And in the end we have the number 4. 13114. So we draw a bar corresponding to 4 here in this way.
we can write down the numbers also. This is 3, then this is 2, here we write 1, here we can write 9, then we have 5, then it's 1, 3, 1, 1 and 4. And if you want, you can again fill in some beautiful colors in between in this way. And now it's looking a beautiful histogram. Okay, now this question is complete. Once again, we now move back to these questions which we have to answer related to this histogram. Okay, what has been asked? Which group has the maximum number of workers? Ab aap ye graph dekhiye, ye 9 workers hain aur kis group mein hai? 830 to 840 ke beech mein. So we write here, the group 830 to 840 rupees has the maximum number of workers. Clear? Then what is the next question? How many workers earn rupees 850 and more? Now you can see rupees 850 is here. This is the line of 850 rupees. Now more than 850, all these workers earn more than 850. Whether it be 860, it be 870. किसी के 860 हो या 870 हो या 880 या 890, ये सभी 850 से तो ज़्यादा ही है, इसलिए ये सभी का सम आ जाएगा. किस किस का? 1, 3, 1 + 1 + 4, इन सब का वीकली वेज 850 या उससे ज़्यादा है. तो हम यहाँ लिखेंगे नंबर ऑफ वर्कर्स अर्निंग rupees 850 and more, it is equal to 1 + 3 + 1 + 1 + 4, and if you add you will get it equal to 10 workers. So 10 workers aise hain jinka payment ya wage, weekly wage 850 ya usse zyada hai. Theek hai? Next is, how many workers earn less than rupees 850? तो अब फिर से हम ग्राफ को देखते हैं. आप देखिए यही रेंज है, ये 850 की लाइन है और अब उससे कम. तो किसी के अगर 800 से 810 के बीच में हो तो वो भी तो 850 से कम है. ऐसे ये 810 से 820 के बीच वाले भी 850 से तो कम ही पेमेंट ले रहे हैं. तो इस तरह से यहाँ से लेकर ये पूरे ये सभी का पेमेंट या वीकली वेज 850 से लेस है, और इसलिए हम इन सब को ऐड करेंगे. 5 को 9, 1, 2 और 3, इन सब को ऐड करके हमें आंसर मिलेगा. वी विल राइट नंबर ऑफ वर्कर्स अर्निंग लेस देन रुपीज 850. It is equal to, let us add the numbers 3, 2, 1, 9 and 5. 3 + 2 + 1 + 9 + 5. Add the two numbers, you will get them as 10 and 10, 20. So there are 20 workers who are working, earning less than rupees 850. Clear to you? Then we have the last question of this exercise. The number of hours for which students of a particular class watched television during holidays is shown through the given graph. We have this graph with us, and in this we have been given the hours of watching TV during holidays by students. Aap dekhiye, 1 to 2 hours, iske beech mein 4 students ne TV dekha. 2 se 3 hours, 8 students ne TV dekha. 3 to 4 hours, 22 students watched television. फिर 32 स्टूडेंट्स ने 4 to 5 आवर्स टीवी देखा.
8 स्टूडेंट्स ऐसे थे जिन्होंने 5 से 6 घंटे टीवी देखा और 6 स्टूडेंट ऐसे थे जिन्होंने 6 से 7 घंटे टीवी देखा ड्यूरिंग हॉलीडेज. नाउ व्हाट इज द क्वेश्चन? फॉर हाउ मेनी आवर्स डिड द मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स वॉच टीवी? आप देखिए ग्राफ से बताइए कि मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स ने कितने घंटे टीवी देखा. तो आप देखेंगे मैक्सिमम नंबर है 32 और उन्होंने टीवी देखा 4 to 5 आवर्स. सो वी राइट डाउन द फर्स्ट आंसर. द मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स एंड दैट मैक्सिमम नंबर इट इज इक्वल टू 32 वॉच्ड टेलीविजन फॉर 4 to 5 आवर्स. इट इज़ वेरी मच क्लियर फ्रॉम दिस ग्राफ. देन वी विल राइट डाउन द सेकेंड आंसर. वॉट इज इट? हाउ मेनी स्टूडेंट्स वॉच्ड टीवी फॉर लेस देन 4 आवर्स? 4 घंटे से कम टीवी. आप देखिए यहाँ पर है 4 की लाइन, इससे कम टीवी, ये सभी आ जाएंगे. जिसने 1 घंटा टीवी देखा वो भी 4 से कम है, जिसने 3 आवर्स टीवी देखा वो भी तो 4 से कम है, तो ये सभी आ जाएंगे. 22 + 8 + 4. सो वी राइट डाउन नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हु वॉच्ड टीवी फॉर लेस देन 5 आवर्स. और लेस देन 4 आवर्स इट हैज आस्क्ड. लेट मी क्लियर मेक अ करेक्शन. 4 आवर्स दिस इज इक्वल टू 22 + 8 + 4 एंड इफ यू विल ऐड यू विल गेट इट एज 34 स्टूडेंट्स हु वॉच्ड टीवी फॉर लेस देन 4 आवर्स ड्यूरिंग द हॉलीडेज. देन वी राइट डाउन द आंसर फॉर द थर्ड क्वेश्चन. एंड वॉट इज इट? हाउ मेनी स्टूडेंट्स स्पेंट मोर देन 5 आवर्स इन वॉचिंग टीवी? यू विल सी 5 आवर्स रेंज यहाँ से है स्टार्ट और मोर देन 5 इसके बाद वाले आ जाएंगे. ये दोनों 8 + 6 14 स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने 5 आवर्स से ज़्यादा टीवी देखा है. सो वी कैन राइट हियर नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हु वॉच्ड टीवी फॉर मोर देन 5 आवर्स इट इज इक्वल टू 8 + 6 = 14 स्टूडेंट्स. क्लियर? सो विद दिस योर एक्सरसाइज 5.1 इज कंप्लीट. आई होप यू हैव अंडरस्टूड इट वेरी वेल एंड वी विल सून मीट अगेन इन आर नेक्स्ट क्लास. टिल देन गुड बाय.